लेस और कुरकुरे के पैकेट में आप लाइफ में फर्स्ट टाइम ट्राई करेंगे कुछ नया टेस्ट। गाइस, जब हमारे रायपुर के पचपेड़ी नाका में भी खुल चुका है रायपुर का फर्स्ट एवर BYOB कार्ट और इसका नाम है क्रंची क्रेव। यार, जब इन कुरकुरे लेस जैसे वेफर्स के पैकेट में डिफरेंट टाइप के वेजिटेबल मसाले, सॉस और मेयोनीज पड़ते हैं और उससे जो स्वाद निकल के आता है उसे सिर्फ टेस्ट किया जा सकता है, फील नहीं किया जा सकता। और इसे आपको भी टेस्ट करना पड़ेगा जैसे मैंने टेस्ट किया। जैसे इस आउटलेट में विजिट करके मैंने टेस्ट किया इनका रियल क्रंच, जिसमें मैंने कॉर्न बस्ट क्रंच और पनीर क्रंच को टेस्ट करने के साथ साथ फील भी किया। तो अगर आप भी इन टेस्टी वेफर्स को ट्राई करना चाहते हैं तो आपको आना होगा पचपेड़ी नाका चौपाटी में क्रंची क्रेव और इनकी टाइमिंग रहती है शाम के 5 बजे से रात के 11 बजे तक।